तो फ्रेंड गाड़ी है मारुति वैगनार केसरिच और गाड़ी में चेक लाइट भी जल रही है और गाड़ी में ब्रेक मारने पे क्लच छोड़ने पे नॉइज आ रही है टायरों में से, दोनों में से। तो फ्रेंड देख सकते हो दोनों एक्सल इसके बिल्कुल डैमेज हो चुके हैं और 1 लीटर गियर बॉक्स के अंदर मोबिल ऑयल निकलना चाहिए है, गियर ऑयल निकला है मोबिल ऑयल। तो दोनों एक्सल डैमेज हैं इसके और दोनों कैलिबर कट चुके हैं इसके, दोनों कैलिबर न्यू लगाएंगे। और जो चेक लाइट जल रही थी वो जल रही थी क्या नाम है, ऑक्सीजन सेंसर की वजह से। P0 420 का इसमें फॉल्ट था और माइलेज भी नहीं दे रही थी गाड़ी। तो सभी चीज़ों को देखते हो टोटल बॉडी को करेंगे क्लीन और डिस्प्लेट हमने ग्राइंडिंग करा ली है इसकी। दोनों सेंसर आ गए हमारे, दोनों एक्सल, दोनों कैलिबर भी हम इसमें TVS के लगा रहे हैं। और गाड़ी आई है हमारे पास गढ़ से, कार केयर पॉइंट क्रॉसिंग रिपब्लिक गाजियाबाद, जुनैद मिस्त्री। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।